नमस्कार दोस्तों वज़न कम करने के लिए आपको जिम में जाकर पसीना बहाने की जरूरत नहीं है और ना ही इसके लिए घंटों जॉगिंग की जरूरत है इसके लिए आप अपने बेडरूम का रुख कीजिए सेक्स करके ही आप अपने वज़न को कम कर सकते हैं कई शोधों में ये बात साबित हो चुकी है कि सेक्स करके आसानी से वजन कम किया जा सकता है सेक्स करने से तेजी से कैलोरी बर्न होती है जिससे वजन कम होता है इस वीडियो में जानिए कि कैसे सेक्स करके हम वजन को कम कर सकते हैं एक रिसर्च के अनुसार ये बात सामने आई कि पुरुष अगर 25 मिनट तक सेक्स करें तो इससे वे 101 कैलोरी जला सकते हैं जबकि इतने ही समय में सेक्स करके महिला 70 कैलोरी बर्न कर दिया है इस अध्ययन के मुताबिक जवान और स्वस्थ पुरुष औसतन सेक्स के दौरान एक मिनट में चार दशमलव दो बर्न करते हैं जबकि ट्रेडमिल में नो कैलोरी बर्न होती है वही महिलाएं सेक्स के दौरान एक, एक कैलोरीज और जॉगिंग करते वक्त सात दशमलव दो कैलोरी बर्न करती हैं। सेक्स करके भी आप अपनी कैलोरी को बर्न कर सकते हैं अपने पार्टनर के साथ एक घंटे तक मस्ती करके आप सात कैलोरी जलाते हैं अब एक घंटे में फोर करके यौन संबंध को मस्ती के साथ और भी रोचक बना सकते हैं अगर अधिक कैलोरी बर्न करना चाहते हैं तो अपने सेक्स के आसन को बदलें नियमित रूप से सेक्स संबंध बनाने से कोर्टिसोल का स्तर सामान्य रहता है कोर्टिसोल एक ऐसा हार्मोन है जो आपकी भूख बढ़ाता है इस हार्मोन के अधिक स्त्राव के कारण भूख अधिक लगती है जबकि कोर्टिसोल का स्तर कम रहने से शरीर के अतिरिक्त फैट जलता है सेक्स के दौरान आप अपनी छवि को बेहतर रखना चाहते हैं यदि यानी आप ये चाहते हैं कि आपका शरीर फिट रहे और बेड पर पार्टनर आपसे संतुष्ट रहे इसके लिए आप खान पान पर विशेष ध्यान देते हैं तला हुआ खाने से बचते हैं और फिटनेस पर भी ध्यान देते हैं बीमारियों से बचाव सेक्स करके करने से ना केवल वजन कम होता है बल्कि कई सामान्य और गंभीर बीमारियों से भी बचाव होता है सेक्स से हार्ट अटैक की संभावना कम होती है ब्लड प्रेशर काबू में रहता है महिलाओं में मासिक दर्द में परेशानी नहीं होती वजन कम करने के लिए बाहर जाने के बजाय अपने पार्टनर को प्यार करें और अपने वजन को काबू में रखें इससे आपकी सेक्स लाइफ भी खुशहाल हो जाएगी तो दोस्तों ये थे तरीके कि कैसे आप सेक्स से अपने वजन को कम कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद